पहले मैं अकेला था, मैं अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहा था। अब मेरी शादी हो गई है, मेरी जिंदगी तबाह हो गई है। पहले मैं अकेला था, मैं किसी से बात नहीं कर पाता था। अब मेरी शादी हो गई है, मेरी बीवी मुझे किसी से बात करने देती ही नहीं है। पहले मैं अकेला था, अकेला शहर पे निकल जाता था। अब मेरी शादी हो गई है, मेरी बीवी मुझे घर से धक्के मार के निकाल देती है, ऑटोमेटिक शहर हो जाता है। पहले मैं अकेला था, बेलन से रोज रोटियां बेला करता था। अब मेरी शादी हो गई है, अब मेरी शादी के बाद बीवी मुझे पहले बेलन से बेलती है, उसके बाद मैं रोटियां बेलता हूँ। पहले मैं अकेला था, एक कोना पकड़ के रोता था। अब मेरी शादी हो गई है, मैं दूसरा कोना पकड़ के रोता हूँ। मिल जाएगा आपको भी इसी तरह शादी के बाद सरप्राइज, बिकॉज नथिंग इज इम्पॉसिबल।